हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा यदि आपकी भेड़ बकरियां सर्दी के मौसम में यदि ज़्यादा बीमार हो रही हैं तो आपको क्या देना चाहिए जिससे कि आपकी बकरियां बीमार कम पड़े, या यदि आपकी बकरियां बीमार भी हो गई हैं तो उसके तौर पर आपको किस तरह से कौन सी जो दवा का प्रयोग करना चाहिए जिससे आपकी बकरियां बीमार न पड़े, उसके बारे में आपको बताया जाएगा। बहुत इस तरह कमेंट्स आ रहे थे कि सर सर्दी का जैसे मौसम होता है तो हमारी बकरियां ज़्यादा बीमार पड़ना स्टार्ट हो जाती हैं, तो इसके लिए हमें क्या देना चाहिए। जितने भी जो भेड़ पालक बकरी पालक इस चैनल पर अभी नए जुड़े हैं या पहली बार आप इस चैनल को देख रहे हैं तो पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबाएं, क्योंकि इस चैनल पर भी आपको भेड़ बकरियों के बारे में जब इसमें मिलता है सही जानकारी के साथ वीडियो में लेकर के आता हूँ। यदि देखो अब जैसे सर्दी चलती है, सर्दी चलने के बाद में बकरियों में भेड़ बकरियों में दिक्कत क्या होती है। एक तो भेड़ बकरियों में टेम्परेचर बढ़ जाता है, बुखार, सांस लेने में तकलीफ, जुखाम, खांसी, इस तरह खांसी है, जुखाम है, बुखार है, सांस लेने में तकलीफ है, इस तरह की दिक्कत तो नॉर्मल होती है। साथ साथ में आपकी भेड़ बकरियों के नाक से डिस्चार्ज आता रहता है, पानी आता रहता है, तो इस तरह की दिक्कतें हैं वो ज़्यादातर भेड़ बकरियों में देखने को मिलती हैं। तो इस तरह की दिक्कतों से यदि आप अपनी भेड़ बकरियों को यदि बचाना चाहते हैं तो क्या देना चाहिए। सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि जब यदि आपकी भेड़ बकरियों में इस तरह की दिक्कत है तो आपको जो सल्फाडीमिडीन साल्ट की जो बोलस आती है, सल्फाडीमिडीन साल्ट की बोलस आती है, जिस तरह से बहुत सी ऐसी कंपनियाँ हैं जो जितने जो भेड़ पाला बकरी पालक हैं वह रखते भी हैं, तो उस बोलस का प्रयोग अपनी भेड़ बकरियों में करवा सकते हैं। तो उस बोलस का भी प्रयोग करवाया जाता है यदि भेड़ बकरियों में ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। तो जिस तरह से ये बोलस है, जिस प्रकार से पापाडीन है, ये 5 ग्राम की एक बोलस आती है। जिन भेड़ बकरियों का बॉडी वेट 30 kg है तो इस बोलस का तीसरा हिस्सा आप अपनी भेड़ बकरियों को दे सकते हैं। यदि इस तरह की दिक्कत सभी में काम करती है, इसका मतलब नहीं कि डायरिया दस्त में काम करती है, इन सभी रोगों में भी ये काम करती है। साथ में तो इस एंटीबायोटिक का एक भाग आप दे सकते हैं, लगातार आप 3 दिन इसका प्रयोग कर सकते हैं। साथ में आपको एक लिक्विड बता रहा हूँ जो नेट कप आता है, जो केटर रेमडीज़ का नेट कप लिक्विड आता है, इस लिक्विड का प्रयोग भी आप अपनी भेड़ बकरियों में करवा सकते हैं यदि इस तरह की यदि दिक्कत यदि हो रही है। तो यदि नहीं भी हो रही है, यदि आपको लग रहा है कि सिम्टम्स हैं, तो भी आप इस लिक्विड को दे सकते हैं। ये सेफ रहता है। ये अपनी भेड़ बकरियों जिनका बॉडी वेट 30 kg तक है तो 10 ml आप दे सकते हैं। जिनका बॉडी वेट ज़्यादा है, 50 से 100 kg से ज़्यादा है, जो ज़्यादा बॉडी वेट वाले बकरे हैं, तो इससे आप 20 ml भी आप इसको एक साथ दे सकते हैं सुबह और शाम, यानी 10 ml सुबह देना और 10 ml आपको शाम को। ये नेट कप यदि बकरियां प्रेग्नेंट है तो भी आप इनका प्रयोग कर सकते हैं। यानी कहने का मतलब है कि 2 तरह के, एक तो आपको सल्फाडीमिडीन जो हर भेड़ पालक बकरी पालक रखता है उसका प्रयोग, और साथ में आपको नेट कप, ये दोनों यदि आप देंगे। यदि भेड़ बकरी में इस तरह की यदि दिक्कत भी हो गई है तो भी आप इन दोनों का प्रयोग कराएंगे तो भी आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। रही बात इससे क्या होता है कि बकरियों में जिस प्रकार से सर्दी खांसी जुकाम बुखार हो रही है तो उससे भी आपकी बकरियों को राहत मिलेगी, कंट्रोल होगा जो ये आप देंगे। लिक्विड यदि आप जैसे यदि आपकी बकरियां स्वस्थ है कि आपको लग रहा है कि नॉर्मल सिम्टम्स हैं तो भी आप इस लिक्विड का प्रयोग अपनी भेड़ बकरियों में करा सकते हैं। छोटे बच्चे हैं बकरियों में, उसमें भी आप करा सकते हैं। इसे डायरेक्ट ओरली आप दे सकते हैं। इसी तरह से आपको आने वाले समय में और भी मेडिसिन के बारे में या और कुछ दवाओं के बारे में भी इस चैनल पर भेड़ बकरियों के बारे में डिटेल से बता दिया जाएगा। तो ये वीडियो जितना हो सकता है भेड़ पालक बकरी पालक है उनके साथ आप शेयर करें। इसी तरह से वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।